नमस्कार दोस्तों, ब्लाइंड टेक राज यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त राजकरण सिंह। दोस्तों, आज मैं वीडियो बनाने वाला हूं कि हम किसी भी वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट कैसे लगा सकते हैं। हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। किसी भी वीडियो में हम साउंड इफ़ेक्ट कैसे लगा सकते हैं। तो इसके लिए मैं ऐप यूज़ करने वाला हूँ, वीडियो मेकर। हाँ दोस्तों, वीडियो मेकर का यूज़ करने वाला हूँ। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लें। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। तो हमारा व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन करें। तो आपको मैं जो होता है ना एप्लीकेशन का लिंक, वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल पर प्रोवाइड करा दूंगा। तो आइए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मैं वीडियो मेकर ऐप को खोलता हूँ। Instagram, video maker, वीडियो मेकर, ये है ऐप। मैं इसको खोलता हूँ। video maker, वीडियो मेकर, हम लेफ़्ट टू राइट जाएंगे, स्वाइप करेंगे। iPermanent BTN setting, new project, न्यू प्रोजेक्ट, हम इस पर डबल टैप करेंगे। अब हम राइट टू लेफ़्ट जाएंगे। पहले हम गए थे लेफ़्ट टू राइट, अब हम राइट टू लेफ़्ट जाएंगे, स्वाइप करेंगे। BTN setting, BTN सेटिंग, iPermanent BTN, इसको आपने रहने देना है। ये कोई हमारे काम का नहीं है। main logo, explore, एक्सप्लोर, camera, कैमरा, recorder, रिकॉर्डर, enhance, आप आने दोस्तों क्या है, RV banner, RV बैनर। तो जो RV बैनर लिखा आ रहा है ना, हमने इस पर क्लिक करना है, RV बैनर। तो इस पर क्लिक करता हूँ मैं। video maker, वीडियो मेकर, selected, recent, material, मटीरियल, more relevant to, दोस्तों है ना जो material, मटीरियल, more relevant to, ये ऑप्शन जो मटीरियल के लेफ़्ट टू राइट साइड में स्वाइप कर रहा हूँ, तो जो मटीरियल के आगे आता है ना, मैं आपको एक बार फिर दिखा देता हूँ। material, BTN help, BTN bag, you can select, BTN bag, video edit replay, video edit play, अरे video क्या होगा BTN, दोस्तों इसको, BTN bag, you can select, gallery, all, photo, selected, video, more relevant to, ये material, मटीरियल, more relevant to, हाँ जो ये बोल रहा है ना, इस पर क्लिक करता हूँ। complete action using, photos, फोटोस, use selected app just once, always use selected app, information, always use select photos, gallery, दोस्तों जो फोटोस बोल रहा है ना, उसके पीछे एक ऑप्शन आता है गैलरी। complete action using, gallery, ये है गैलरी, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। complete action using on top, video maker on bottom, gallery, October 13th, 2023, 1:32 p.m. Video 00. October 13th, 2023, 1:32 p.m. Video 000. Today, header. October 13th, 2023, 1:32 p.m. Video 00000 expand. October 13th, 2023, 1:11 p.m. Video 01028. October 13th, 2023, 1:32 p.m. Video 00000 expand. तो दोस्तों मैं ये वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ, पता नहीं क्या है। October 13th, film strip 1 of film strip 2 of 11 October, film strip 1 of 11 October. Back. मैंने गलत क्लिक कर Recent. दिया था। October, yes, October 13th, 2020, October, today, October 13th, 2023, 1:32 p.m. Video 00000. October 13th, मैं इस पर video क्लिक maker, कर देता हूँ। तो selected, photo, all, फोटो, gallery delete all, selected one, gallery card, 1028.
Gallery. 10 with thumbnail delete. BTN back. थंबनेल डिलीट। BTN help. मैं लेफ्ट टू राइट स्वाइप कर रहा हूँ। BTN save. Video edit replay. Video edit play. 0.00/0.00. Image restore. Disabled. हम आगे जाएंगे। Preview zoom. Flat. BT. Music. Text. Effect. Trim. Pip. Filter. Speed. Record. स्पीड, रिकॉर्ड, Crop. Mosaic. क्रॉप, Volume. Rotate. Flip. Import. Total 1028.7. इंपोर्ट, Video import replay. वीडियो इंपोर्ट रिप्ले, Video import play. वीडियो इंपोर्ट प्ले, BTN cancel trim. BTN कैंसल ट्रिम। दोस्तों हम इस पर क्लिक करेंगे तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ Clap action menu. तो More relevant view. Selected video. Photo. राइट कॉर्नर में ये ऑप्शन मिलेगा More relevant view. लेफ्ट राइट कॉर्नर में, तो All. ऑल, Gallery delete all. Selected one video slash. Gallery card confirm. 1028 point. Gallery card confirm. गैलरी कार्ड कंफर्म। तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ क्या Links. लिखा है। Controls. Headings. Spoken language. Speech rate. Spoken language. Head. Controls. 1028.7. Thumbnail delete. BTN back. 10 gallery card confirm. 1028.7. Gallery. 1028 point. Gallery card. Headings. Selected one video. Headings. Gallery card confirm. No next heading. Spoken language. दोस्तों ये मेरे मोबाइल में कुछ प्रॉब्लम Spoken language. है, Headings. तो ये ऑप्शन है गैलरी कार्ड कंफर्म Selected. Gallery card confirm. कंफर्म। तो इस पर मैं डबल टैप करता हूँ तो ये वीडियो हमारी BTN help. BTN save. Video edit replay. यहाँ पर शो होने लगेगी। तो आप जब वीडियो आगे कई बार चले जाती है तो हम वीडियो को दोबारा से फिर रिप्ले कर सकते हैं। जब आपने म्यूज़िक कहीं और लगाना हो तो कई बार वीडियो आगे चले जाती है, तो ये उसके काम आता है। वीडियो रिप्ले से वीडियो दोबारा शुरू हो जाएगी। Video edit play. वीडियो एडिट प्ले, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। नमस्कार दोस्तों, ब्लाइंड टेक राज यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त राजकरण सिंह। तो दोस्तों आपने देखा कि मैं यहाँ से एक साउंड इफेक्ट लगाना चाहता हूँ जो कि कोई फ़नी सा, Video. BTN help. तो मैं देखता हूँ। Flip. Rotate. Volume. Mosaic. Crop. Record. Speed. Filter. Pip. Trim. Effect. Sticker. Text. टेक्स्ट, Music. म्यूज़िक। मैंने दोस्तों राइट टू लेफ़्ट स्वाइप किया है, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ Text. Music. म्यूज़िक पर। Text. Sticker. Effect. आपने इफ़ेक्ट पर क्लिक नहीं करना, तो आपने म्यूज़िक पर क्लिक करना है। Trim. Pip. Filter. Speed. Record. Crop. Mosaic. Volume. Rotate. Flip. अभी मैं राइट टू लेफ़्ट स्वाइप कर रहा हूँ। Sounds. साउंड्स, Local. लोकल, Effects. इफ़ेक्ट्स, तो मैं इफ़ेक्ट पर क्लिक करता हूँ। दोस्तों आप ध्यान रखिएगा, जो पीछे आता है ना इफ़ेक्ट, उस पर आपने क्लिक नहीं करना। Local. Sounds. जो आगे आता है ना, जब हम राइट टू लेफ़्ट स्वाइप करते हैं तो हमने आगे जाना है, वहाँ पर एक ऑप्शन आएगा म्यूज़िक, हमने म्यूज़िक पर टैप करना है। तो टैप करके अब हम जब हम राइट टू लेफ़्ट स्वाइप करेंगे तो ऑप्शन आगे आएगा Local. Sounds. साउंड्स, Local. लोकल, Effects. इफ़ेक्ट्स। हम इफ़ेक्ट्स पर क्लिक करेंगे। Recent. Extract. Record. Effects. Women fake laugh. 00.
Little girl cry. Slap. 0. Transition 7. Turn on. Applause. Animals. Hot. Select search. I. Get. I. देख सकते हो Search. Selected. Recent. Hot. रिसेंट Selected. इस Recent. पर मेरा क्लिक है Search. तो सर्च आप यहाँ से साउंड सर्च भी कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से दोस्तों ये पता नहीं काम करता है या नहीं, मैंने इसको टेस्ट नहीं किया। Selected. Hot. हॉट, Airplane. एरोप्लेन, Animals. एनिमल्स, Applause. अप्लॉज, Beep. बीप, Bells. बेल्स, Birds. आप पता नहीं दोस्तों क्या है। Camera. कैमरा, Cartoon. कार्टून, Children. चिल्ड्रन, Food. फूड, Hearts. Footsteps. Funny. Glitch. फनी। Funny. चलो मैं इससे ही कोई साउंड ले लेता हूँ। Glitch. Heartbeat. Horror. Insects. Instruments. Keyboard. Lever. Social. Transition. Weapons. Rate 0001. Bubble 0. Countdown. Crowd laughing 0. Ding 0. M 0. चलो दोस्तों मैं ये ही लगा लेता हूँ, ये साउंड मैं लगा लेता हूँ। तो अब हम इस पर क्लिक किया है मैंने, तो हम आगे स्वाइप करेंगे। दोस्तों इस पर आपने एक बार ही टैप करना है, मैं तो वैसे ही Ding 0001. जैसे हमने M मैं दोबारा 0001. से आपको क्लिक कर देता हूँ, दिखाता हूँ। मैंने इस पर क्लिक किया है, तो हम लेफ़्ट टू राइट स्वाइप कर रहा था मैं आगे जाऊँगा। और Friend kiss. Funny laughing. Ah. 0. Humming 0. No no no. Oh no. 0. Oh yeah 0. OMG. Ow 0. Ready go. Oh 0. What 0. Whoop 0. Robot speak. 0 M funny. Play music cover. M 000.0 000.7/000.7 00 M funny. M फनी, Play music cover. प्ले म्यूज़िक कवर। तो यहाँ से आप इसको प्ले भी कर सकते हो। Play music favorite. प्ले म्यूज़िक फेवरेट, Use. यूज़। Play music favorite. तो मैं प्ले पर क्लिक कर देता हूँ। Added to favorite music. मैंने इसको यूज़, बहुत मुझे अच्छा लगता है ये म्यूज़िक। Use. यूज़ BTN night. BTN बैक। Use. तो मैं यूज़ पर क्लिक करता हूँ। BTN night. तो दोस्तों ये म्यूज़िक आपका ऐड हो जाएगा। तो मैं आगे स्वाइप करता हूँ, आपको दिखाता हूँ। BT. Video edit play. 008. Video edit replay. मैं आपको शुरू से सुना देता हूँ। नमस्कार दोस्तों, ब्लाइंड टेक राज यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त राजकरण सिंह। तो दोस्तों आज मैं वीडियो बनाने वाला हूँ Video edit play. हाउ टू क्रिएट व्हाट्सएप चैनल। हम सब पर चैनल कैसे क्रिएट करें। तो अरे क्या हो गया। 020 BTN night. तो दोस्तों मेरा फ़ोन थोड़ा हैंग कर रहा है, तो इसके लिए मुझे थोड़ा सा माफ़ करें। तो दोस्तों आपने देखा कि BTN save. आपने ये म्यूज़िक लगा लिया है। तो BTN help. Video मैं edit play. आपको 024.2. Video edit play. और कोई म्यूज़िक दिखा देता हूँ। दोस्तों मैं आपको आज वीडियो में ये सिखाऊंगा। तो ये था मेरा छोटा सा इंट्रो। तो आइए फ्रेंड्स आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों मैं पहले व्हाट्सएप को ओपन करता हूँ। Folder. दोस्तों ये हैंग More options. Search. Settings. Clock. More options. Page 202. Current page. Page 202. More options. Subwoofer Washington. Smart Voice. Instagram. Smart Washington Business. मैं व्हाट्सएप बिजनेस यूज़ कर रहा हूँ। तो मैं ओपन करता हूँ इसको। WhatsApp Business. तो Talk back off. दोस्तों मैंने इसको थोड़ा Screen सा hidden. Do gesture tab with iPermanent BTN. BTN बैक settings. किया No था। project. Drafts. तो In question. ये मेरा फ़ोन थोड़ा Input. हैंग हो जाता है, तो 1028.7. माफ़ करें। Video maker. BTN night. BTN help. BTN save. मैं आपको कोई अच्छा सा इफेक्ट लगा कर BTN help. दिखाता हूँ। BTN night. Pip. Trim. Effect. Text. BT.
Tab action menu. BTN save. BT. Pip. Trim. Effect. Sticker. Text. Music. म्यूज़िक पर मैं क्लिक करता हूँ। Text. Effect. Trim. Pip. Filter. Speed. Record. Crop. Mosaic. Volume. Rotate. Flip. Sounds. Local. Effects. इफ़ेक्ट, Recent. इस पर मैं क्लिक करता हूँ। Slap 0001. Little girl cry 00. यही दोस्तों लगा लेता हूँ, Effects. मेरे पास थोड़ा टाइम कम है। Slap 0. Turn on. M0001. Applause. Beep. Beep. Selected. Page 6 of 25. Beep 4. 00. Beep 3. चलो दोस्तों ये लगा लेते हैं। Beep 5. Beep 6. Beep. 0. Beep play music. Play music. Use. BTN bag. Use. यूज़ पर मैं क्लिक करता हूँ। BTN. BTN save. Video 000.0. Video edit play. वीडियो एडिट प्ले, इस पर क्लिक करता हूँ। नमस्कार दोस्तों, ब्लाइंड टेक राज यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त राजकरण सिंह। तो दोस्तों आपने देख लिया कि हम इफ़ेक्ट, साउंड इफ़ेक्ट कैसे लगाते हैं। BTN save. तो यहाँ से ऑप्शन आ रहा है राइट कॉर्नर में BTN सेव, तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ। BTN help. Save. जब हम राइट टू लेफ़्ट स्वाइप करेंगे BTN सेव के बाद, जब हम BTN सेव पर क्लिक करेंगे तो राइट टू लेफ़्ट स्वाइप करेंगे, BTN help. BTN हेल्प ऑप्शन आएगा। उसके बाद एक साइलेंट बटन है, यहाँ पर टॉकबैक कुछ बोलता नहीं है, तो इसको हम छोड़ेंगे। Save. सेव, यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाता है, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। Video maker. Results page BTN bag. Video maker. Show player controls. Play store. In progress. सॉरी दोस्तों, मैंने उसको Olive trade. Trading online. थोड़ी सी ऐड आ जाती है, तो इसको आप Home. Window navigation bar. होम कर दें तो कोई परेशानी नहीं होगी आपका। Home. Enhanced speech from Adobe Free AI filter for cleaning up spoken audio. आसानी से ही वीडियो डाउनलोड हो जाएगा, मतलब सेव हो जाएगा। तो कैसी लगी दोस्तों आपको वीडियो, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ वीडियो को शेयर करें। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करें, टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन करें। आपका कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। मैं आपका दोस्त राजकरण सिंह। तो Android blind world. 82 messages. Tilde Maryland Randu. Microphone voice. हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। कैसा लगा दोस्तों आपको वीडियो, कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं दोस्तों किसी अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।